ब्लैचिंग, ब्लैचिंग मीनिंग इन हिंदी। ब्लैचिंग का हिंदी मतलब क्या होता है? ब्लैचिंग का मतलब होता है डकार, उबकाई, ये सब होता है ब्लैचिंग का हिंदी मीनिंग। ओके, लेट्स सी एग्जाम्पल। आई सॉ फ्लैम्स ब्लीचिंग आउट फ्रॉम द विंडोज, पैरेड ऑन मी फॉर ब्लैचिंग। मैंने खिड़कियों से आग की लपटें निकलती देखी, मुझे डकार लेने के लिए माफ़ करना। तो ये हुआ ब्लैचिंग का हिंदी मतलब विथ एग्जाम्पल।